नमस्कार, गुड इवनिंग सर। चाह रहे हैं कि जल्दी से आपसे इंटरेक्ट करें, भाषण नहीं दे, स्पीच नहीं दे, तो मैं ट्राई वही करूंगा जैसे सर ने इंडिकेट किया है। बट मैं थोड़ी सी अपनी चीज़ें बोलना चाहूँगा CMERI के बारे में। फर्स्ट इज दैट सॉरी फॉर डिले बिकॉज ऑफ द रेन एंड बिकॉज ऑफ द ट्रैफिक कंजेशन। एज वी see, the Central Mechanical Engineering Research Institute is the one of the institute in India which is really performing very well, developing technologies for common people. That is our agenda. We want to really serve the nation. We want to really achieve what nation wants from us. We want to really target that. So that's why CMERI is strong in number of mechanical technologies. Of course, we also serve nation in terms of education. We really perform educational program, we carry on the educational programs, we give technological services, technical services and consultancy services, and wherever there is a challenge in industry, we accept that challenge, we try to give the solution to that. Before I switch over to the Dr. Shahani to take over this charge of this meeting, I'll say the few words about Dr. Harshvardhan. Initially, Dr. Harshvardhan expressed the need to interact with the industry. So that's why we have given a notification or invitation to all industries. So please come, interact with us, reduce the gap between industry and society, or the R&D society, so that we can really serve nation much better manner. It was his initiative, so I tried that manner. He has been very simple and he has been very transparent in the workplace. काफी कम लोग मिलते हैं जो transparency चाहते हैं, complete transparency चाहते हैं. And I'm happy to say that, yeah, I find he's very transparent in his work culture. And we have a Dr. Shahani again. Dr. Shahani is very interactive. Of course, he is in CSIR family since 1991. He has developed a number of technologies. He has developed a lot of interrelation or relation with industries. And recently what I understand or I heard that he's licensed one of his technology in multi-million dollars. So it is more like enriching India. I request Dr. Shahani to start this meeting with a few words telling how to bring this foreign currency in India, particularly in legal way and scientific way. Dr. Shahani. Thank you, Harish. It's a great pleasure to be here today. We were late due to unavoidable circumstances, and Dr. Harshvardhan being with us, his interaction in the other earlier institute, not only with the scientists, but also when we went and visited the mine, there were people from industry. It was very interactive, very fruitful, and I think very, very inspiring that here is a leader with grassroots, with the people, and such great enthusiasm and interest in science and the welfare that science brings. Personally, it has been a great experience this last 7-8 months that I have been at your service as DG. My interaction both with the labs, with the scientists,
as usual, has been very satisfactory and productive. But the interaction for me, the new experience that I had when I came and interacted with the government, shows that the government such power and such capability to help us scientists achieve our dreams. Yes, you know, I won't say too much time. I won't take too much time because I would much rather have Dr. Harshvardhan address you. Main thing is that in CSR today, the greatest challenge is to transform our science into not only products and services, but to take these products and services to the persons who are our stakeholders. We have to find imaginative, smart, time-bound models of delivery. This lab has a great potential. It has contributed immensely in the past. Technologies that were unique. You still are in the forefront of an area which is cutting edge, particularly farmer-centric technologies. Government is very keen that the fruits of science, particularly for the farmer and the people who are struggling out there to get affordable, easy, smart solutions where productivity increases and their personal income also increases, that is a challenge. And this is a great area where our challenge for creativity and innovation is challenged, actually. Because making great technology is not the point. Making technology that works and gives simple solutions, that is a challenge. Whether it is solar energy, whether it is mechanical engineering, or whether it's a combination, the key does not lie only in smart technology. The key lies in linking the technology to the problem. And I think that is the message which is necessary. As scientists, we have to go out, talk to the people, know what the problem is. Recently, our president of CSR Society, the Prime Minister of India, most respected, Shri Narendra Modi ji, while addressing the society, he emphasized this very clearly. And this is something that I talked about 5-6 days ago on Technology Day, is that we have to actually go out and find out what is the need, address the need, the problem, and then mold our science to solve the problem. Whether it is very highfalutin, very high or deep knowledge, erudition, but it has to come to the level, exactly to the level of the needy, the people who need solutions. And I think this is our motto, this is our credo, and this is where we have to bring all our creative instincts to bear. Thank you very much, and I would request Dr. Harshvardhan to address this gathering for which we have been waiting for so long. Thank you. And Dr. Sahani, but now request is there, first we get introduction from industry people and then based on that we will start interaction further. I'll start with Mr. Arun Rath. Maybe he can come forward, and he's from DSP, he's a CEO of the DSP. Dr. Harshvardhan, Dr. G. Sahani, D.G. Sesar, and Professor Hirani. Durgapur Steel Plant is a very old plant, and we are working with CMRI. They have done a lot of projects with us. And I will see to it that we get more associated with CMRI, because as an integrated steel plant, we are the front runner as far as Durgapur is concerned. And we like to have more interactions and interface with institute like CMRI. So what we should do is we should institutionalize this interface, and we'll be doing more projects. One of the things which we do in Durgapur Steel Plant, which is unique in this country, that we make all the wheels and axle for railways. We are making. We only supply the wheels and axles to railways. All the wheels and axles which railway use goes from Durgapur Steel Plant. So now that the railway is coming for bullet train or very high speed trains, they have started now importing wheels and axles. In Make in India program, we are in constant touch with railways to develop these wheels ourselves with RDS. So we like CMRI also should play a role
in developing this, because our alloy steel plant which we are having alloy steel plant units, we develop the alloys, special alloys for these wheels and axles, and we make wheels and axles for. So we like that this technology we should develop in India, which we are already interacting with railways, and CMRI being very close to us, if they also take part along with CSIR, so it will be a very big project where we will substitute all the imported wheels which we are trying to import in the first place. And in the trains like Shatabdi and Rajdhani Express, there also things are getting imported now. We are in the process of making it. So we also like that this project also should be taken by CSIR along with us, so that we manufacture it and we become partners in this sort of a thing. There are many projects like this in an industry where the productivity has to increase, the equipment breakdown has to come down. CMRI has developed a good reliability-centered maintenance system. We will be interacting with them and to see that our productivity also increases. The increasing productivity of industry subsequently will help the common man also. Thank you. There are many things else we will talk to you. Thank you very much. Request Dr. Ashwardhan to say a few words. Dr. Girish Sani and our young dynamic director who has recently joined here, Professor Harish, all the distinguished, we have one more director of our Dhanbad Institute here with me, Dr. Pradeep Singh, and one of our senior officers, another scientist, Dr. Sudeep also from the headquarters. I'm so happy to see so many big shots from the industry here, and so many scientists from our institution, and maybe there are others, others also from other institutions, right here at 10:30, still waiting, I think, for about 2 hours, 2.5 hours. I was told that you were invited at 8 o'clock. So first of all, I have to thank you for your patience and your spirit and your support and your enthusiasm and your commitment. Because unless you had commitment, I wouldn't have seen you here at 10:30. So thank you so much, and in fact, our delay in coming here was absolutely unavoidable, but each and every minute that we spent in Dhanbad was basically dedicated to science and our passion for science only. In the evening we found time, because we were desperate to go inside the coal mine also, so we went there, spent an hour or so inside, so we had to alter the schedule a little bit. While I was coming on my way to, because I have been to West Bengal many times, and particularly in Kolkata for visits to various other laboratories of our CSIR. Unfortunately, this is probably the only laboratory which was left in West Bengal for me to visit. Although when I took over as Science and Technology Minister in November, to be very precise, on November 10, 2014, I think it was only a few days later that I got the privilege to dedicate a small tractor to the country, which is called the
Krishi Shakti, a small one which is designed and made in this lab, Durgapur. The technology transferred to a local man here, and with his presence and with the presence of the Durgapur people, we dedicated that to the country. And only last few days we were trying to tweet about some of these important things slowly, because we were completing 2 years of our government's achievements. So I tweeted about this Krishi Shakti tractor also. And I could see the response on the Twitter, so many retweets, and a lot of people. I showed to your director just now that very responsible, genuine people, educated people, they are asking on the Twitter, where do you get this Krishi Shakti? How do you get this? Who is the man? How do we approach him? There's a type of response even after miss. And what I could sort of interpret by that was that many of the things that we do, our mechanisms to actually take them to the people or to make them known to the people are probably very feeble. And there is a need to relook at all these things. You see, there is a tweet about a product which is completed in 2014, dedicated to the nation. Already 1.5 years passed. In a way, my tweeting at this moment was not so relevant. But I tweeted because I wanted to tweet about few important things that were there in the last 2 years. And the response is just extraordinarily fabulous. So, and for the first time, means in the morning also we had interaction with a lot of this industry people, in, and most of the places where I go, I try to make sure that we meet some industry people also. I can tell you with my experience of last 1.5 years that a lot of things have happened inside CSIR. A lot of good quality inventions, and they are really worth, you can say, owning by the industry. Whosoever is owning them, he is getting rich dividends. But those who don't have the courage or the guts or the broad heart to own them, I say the broad heart because the research done by the scientists, engineers, technologists, everyone, it is not for their personal benefit. Even the government, whatever it is putting in terms of money in crores to see that the products of science are delivered for the welfare of human beings, there also there is no personal interest of the government. The only interest is that people's problems should be solved, if we can make their life better, if we can alleviate their sufferings and things like that. And when I look at the number of things that have been produced and the number of things that have been owned, there is a huge difference. And when again I look at the things being things already owned by people and then the results, I find that those who had the courage, they could see the results. Recently you must have heard about a about an Ayurvedic drug which was produced by one of our labs with knowledge about old knowledge about Ayurveda, etc. So many extracts used, and they produced a drug for diabetes to lower the blood sugar levels. It's called BG34. And
This drug was produced in a lab in Lucknow. And those people, they did a small activity and it introduced it in Lucknow. It got a bit of attention in some of the local newspapers in Lucknow and one national daily. Incidentally, even I also got to know about it through that newspaper report, and I rather complained that at least I should have known about it. But only 3-4 months later, last month I was in Lucknow, another visit to 3 labs, and there they had called those industry people, and one of the guy who was sitting there was the owner of the company who had owned that drug. You see, to have the courage to own an Ayurvedic drug for treating diabetes produced by a CSIR lab, that also requires a lot of initiative. And that person from ML, he told me, sir, we are so grateful to your lab and the very fact that your lab people requested us to own it. We were in a dilemma, but we showed interest and we took interest. And in 3 months, our turnover has reached 30 crores, and we are expected to cross 100 crores in next couple of months. So that's only the result of the courage and the determination. Plus, I call it not only the courage, determination, but also some sort of a service to the nation. Because the results that they produce out of their knowledge of mechanical engineering or technology and the products that they develop, unless we are. And when I came here, I asked him, can you describe in 5 lines what is that you are doing in this laboratory? Seriously, I didn't know if he can reply in 5 lines. He said, sir, I'll reply in only 2 lines. He said, all those things that are imported in the country, we are trying to produce all those things in this lab, use our knowledge, technical knowledge, engineering knowledge, and we want a good quality replica or substitute of that to be developed here, so that our people in India don't have to import, and of course it improves your foreign exchange and all those technical things. So, this lab in particular, and of course all our CSIR labs, I don't know how many of you know that CSIR is the only institution amongst the 100 top institutions of the whole world of this field, where any Indian institution has its name in the first 100, and CSIR is the only one. The number is around 84th. So, we have a huge number of good scientists, great people, great research, great products already developed, processes being developed, new things in the offing. And of course, with your involvement, everything can grow manifold times. And what I have observed, and what on the basis of that I feel that all this process can get into a fast track movement, with of course further positive catalytic intervention by the Prime Minister and his policies, with so many things like Make in India and all those happening in a movement mode in the country. The involvement with the industry has to be like this. It has to be a full-fledged marriage. It should not be a casual, rough
casual, what you call casual love or a casual affair, or I feel shy in saying all that, but it has to be a full-fledged marriage, jisme saath fere leke shaadi hoti hai. वो हमारी लेबोरेटरीज में, इंजीनियर्स में, साइंटिस्ट में और साथ में हमारे इंडस्ट्री के लोगों के बीच में होना चाहिए. जब ये लोग रिसर्च शुरू करें तो खाली सरकार का पैसा आएगा, उस रिसर्च के अंदर ये रिसर्च करेंगे, वो नहीं. इनको भी रिसर्च करते समय इंडस्ट्री के साथ मिलकर इंडस्ट्री भी कुछ चीज़ें बताए कि साहब ये पैदा कर दीजिए आप. एक दफ़ा अभी मेरे को यहाँ आके ख्याल आया, एक दफ़ा मुझे एक डॉक्टर मिलने आए, वो उन्होंने कोई एक इंस्ट्रूमेंट दिखाया बहुत छोटा सा, सब कुछ करने का, क्या साहब ये लाखों रुपए का बन रहा है ये, और मुझे पता नहीं कौन से कंट्री से इसको इंपोर्ट करना पड़ता है, आप CSIR के DG से मुझे मिलवाइए, मैं चाहता हूँ इसको खुद ही, ये इतना महंगा मुझे मिलता है ये. उस समय मुझे नहीं सोचा कि आई शुड हैव सजेस्टेड हिम कि यू गो टू दुर्गापुर, बट नाउ व्हेन आई हैव कम हेयर आई फील दैट आई शुड सेंड हिम हेयर. यानी इतना एक्सप्लॉयटेशन है इस दृष्टि से. तो अगर इनिशियल स्टेजेस पे इंडस्ट्री के लोग और हमारी लैब के अंदर दो चीज़ों का फैसला हो कि जो हम काम करेंगे या तो वो पीपल ड्रिवन और या फिर वो इंडस्ट्री ड्रिवन, और इंडस्ट्री वाले तो ऑब्वियसली दे आर बिजनेसमैन, तो वो जो कुछ पीपल ड्रिवन नहीं है वो वैसे ही नहीं करेंगे. तो इट हैज़ टू बी ए गुड अलायंस, और ये अलायंस के लिए आपका जो संबंध है वो बहुत गहरा करने के लिए, उसके लिए आप इंतजार मत करिए कि कभी 2 साल में या 50 साल में कोई मंत्री आएगा, तो तभी इंडस्ट्री वाले लोगों को हम बुला के उनको एक बार बातचीत करेंगे, कुछ सिंबॉलिक एक्टिविटी करेंगे. अभी हम जब आज कोल माइन के अंदर गए तो बहुत सारे सवाल हम लोगों ने उनसे पूछे, तो अंतिम सवाल मैंने जनरल मैनेजर से पूछा कि यहाँ कोई कभी मंत्री आया है अंदर माइन के अंदर नीचे? चलिए साहब 25 साल से मैं काम कर रहा हूँ, 25 साल से कोई नहीं आया. एक बार कोल मिनिस्टर आए थे, वो भी ऊपर से मीटिंग करके चले गए थे. तो बेसिक बात यह है कि आप इंतज़ार मत करिए किसी मंत्री के आने का. कोई मैं बहुत सारी ऐसी लेबॉरटरीज में, इनकी लेबॉरटरी में गए थे, वहाँ तो उन्होंने बोला कि कोई जब से लेबॉरटरी पैदा हुई है तब से कोई मंत्री नहीं आया. क्यों जी? ये सुबह इन्होंने अपने भाषण में बोला. तो उसका इंतजार मत करिए आप ये लोगों के साथ, और इसके अलावा भी बहुत सारे लोग होंगे जो आप आज नहीं बुला पाए होंगे उनके साथ, तो वी शुड हैव ए वेरी रेगुलर डायलॉग. कलकत्ता जो है बहुत प्रतिष्ठित स्थान है, कलकत्ता इन द सेंस वेस्ट बंगाल. यहाँ देशभक्त भी बहुत पैदा हुआ है, क्रांतिकारी भी बहुत पैदा हुआ है, साहित्यकार भी बहुत पैदा हुआ है, और वैज्ञानिकों की भी ये एक तरह से बड़ी कर्म भूमि है. अभी मैं रास्ते में आ रहा था तो मैंने एक, बिकॉज आई वॉज कमिंग टू वेस्ट बंगाल, तो मैंने एक ट्वीट किया अभी, इसी में से एक मैंने फ़ोटो निकाला अपने फ़ोन में से, जो मैंने आपके कलकत्ता के बोस विज्ञान मंदिर में एक फ़ोटो खींचा था 1-1.5 साल पहले जब आया था. तो वहाँ एक सर्टिफिकेट रखा हुआ है जो हाथ से, जिसके ऊपर मार्कोनी के ग्रैंडसन ने जगदीश चंद्र बोस के बारे में लिखा हुआ है. आप लोग तो कलकत्ता के और वेस्ट बंगाल के लोग जानते हो, और उसने अपनी हैंडराइटिंग में एक्नॉलेज किया है उनके कंट्रीब्यूशन को कि उन्होंने मेरे दादा से पहले वायरलेस की जो है खोज की. तो मैंने वो फोटो के साथ अभी आते समय ट्वीट किया कि दैट इज़ माय ट्रिब्यूट टू द ग्रेट आचार्य जगदीश चंद्र बोस व्हाइल आई एम गोइंग टू वेस्ट बंगाल. अभी थोड़े टाइम पहले मैं ग्वालियर में गया था, एक बड़े कॉलेज के अंदर एक बहुत बड़ा साइंस ब्लॉक उद्घाटन करने, और मध्य प्रदेश ग्वालियर उसके अंदर भी एक कॉलेज, उसके अंदर भी एक बहुत बड़ा साइंस ब्लॉक, वहाँ उन्होंने इतना बड़ा एक बस्ट बनाया था, वो मुझसे इनॉग्रेट कराया.
वो पीसी रे साहब का था, पीसी रे साहब का कोई मध्य प्रदेश से लेना नहीं देना नहीं, उनका कोई कॉलेज से लेना देना नहीं, वो कलकत्ता के कितने बड़े वेस्ट बंगाल के वैज्ञानिक रहे हैं। तो यहाँ तो सारा सी वी रमन साहब ने भी यहाँ बहुत काम किया है और एस एन बोस और पता नहीं कितने लोगों ने, तो ये बहुत बड़ी पवित्र भूमि है हर दृष्टि से, क्रांतिकारी है। या पॉलिटिक्स भी क्रांति की होती है, इसकी क्रांति है उसकी क्रांति है, यहाँ पे सड़क पे आंदोलन करके जो है आदमी जो है कहाँ तक पहुँच जाता है आप जानते हो। तो ये मतलब बड़ी विशेष भूमि है हमारे भारत के लिए। तो ज़रा यहाँ सब लोग मिलके आप कुछ जो मेक इन इंडिया का जो सपना है उसको बड़ा आंदोलन के अंदर परिवर्तित करने की नींव यहाँ पर जमाइए, और इंडस्ट्री के बीच में और जो हमारे वैज्ञानिकों के बीच में जो मैंने शादी वाली बात कही, उस शादी का मॉडल आप यहाँ पे डेवलप करके दिखाइए। जिस मॉडल को हम कहें कहीं भी जाएं, हम चेन्नई में जाएं, हम बोले जाओ कलकत्ता में जाओ, दुर्गापुर में जाओ, वहाँ जाके देखो कैसा मॉडल है इंडस्ट्री के लोगों का और इसके बीच का, इसको रेप्लिकेट करो, दैट इज़ अवर एक्सपेक्टेशन। यही प्रधानमंत्री जी की भी एक्सपेक्टेशन है, और प्रधानमंत्री जी चाहते हैं कि ये भारत फिर से ऊंचाइयों पर पहुंचे। वो खाली सरकार की मदद से नहीं, वो सब हिंदुस्तानियों की मदद से चाहते हैं कि सबके कंट्रीब्यूशन से चाहते हैं, उसमें इंडस्ट्री भी कंट्रीब्यूट करे, वैज्ञानिक भी कंट्रीब्यूट करे, नौजवान भी कंट्रीब्यूट करे, उसमें सब लोग कंट्रीब्यूट करें, और सबका ध्यान एक ही बात पे हो कि जो लोग अभी तक आफ्टर सो मेनी ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस 68-69 ईयर्स के बाद इस देश में लाखों करोड़ों लोग ऐसे हैं जो अभी भी बेसिक्स के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, 350 मिलियन लोग पता नहीं कितने पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं, मेल न्यूट्रिशन से कितने बच्चे परेशान हैं, वैक्सीन नहीं मिल रही है 30% बच्चों को, वैक्सीन है फ्री में मिलती है, हर मोहल्ले में सरकार का स्कूल है फ्री शिक्षा देने के लिए, लेकिन फिर भी कितने स्कूल में बच्चे नहीं जा पा रहे हैं। सो मैनी इशूज आते हैं, सैनिटरी इनसैनिटरी कंडीशंस हैं गरीब लोगों के लिए, ये तो मोदी जी ने हिम्मत करके सारे देश में टॉयलेट्स वगैरह बनवा दिए, वरना तो अभी तक टॉयलेट्स से भी हम लोग महरूम थे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी आपके यहाँ तो जो चावल होता है वेस्ट बंगाल में वो भी आर्सेनिक वाला होता है, तो हमारी एक कलकत्ता की लैब ने आर्सेनिक फ्री चावल को उसको वैरायटी को पैदा करने की सारी रिसर्च कंप्लीट कर ली है। अभी चुनाव हो जाए तो आपकी मुख्यमंत्री के साथ हम यहाँ कार्यक्रम करने वाले हैं उसको लॉन्च करने के लिए, बहुत सारे काम हो रहे हैं। तो इन सबको सफल बनाने के लिए आप सबका हम सबका मिलजुल कर एक बड़ा प्रयास चाहिए। तो मुझे पूरी आशा है कि आप की जो उपस्थिति है ये हमारे जो साइंटिस्ट लोग यहाँ हैं इनको भी प्रेरित करेगी, और मैं भी यहाँ से उत्साहित होकर जाऊँगा तो मैं ज़रा थोड़ा सब जगह बोलूँगा भाई वहाँ 11 बजे तक जो है इंडस्ट्री के लोग जो है कमिटमेंट के साथ बैठे थे, तो लगता है कुछ ना कुछ वेस्ट बंगाल में नया होने वाला है। तो इन्हीं शब्दों के साथ बहुत सारी आपको शुभकामना है, आपका हृदय से आभार है, आपने इतनी देर प्रतीक्षा किया, और मुझे पूरा विश्वास है कि एक आदर्श यहाँ पर जो है संबंधों का जो उदाहरण है वो देश के लिए जो है उसका विकास होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Somebody wants to say something from your side, I welcome you. नमस्कार सर, मैं रोहित खेताल, रानीगंज चेंबर ऑफ कॉमर्स और मलकपुर इंडस्ट्रीज एंड ट्रेड वेलफेयर एसोसिएशन को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। सर, मैं आपके विचारों का स्वागत करता हूँ। आपने जो भी कहा सुन के बहुत अच्छा लगा,
दो दिन पहले भी CMERI में एक मीटिंग हुई थी, इंटरफेस हुआ था इंक्यूबेशन सेंटर का, जिसमें हम लोग इन्वाइटेड थे। लेकिन सर आपने एकदम ठीक कहा, ये मेरा 15 साल का अनुभव है, पहली बार 15 साल में इस तरह का एक इंटरेक्शन हुआ। और हम ये रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि इस तरह के इंटरेक्शन रेगुलर बेसिस पे हो, एक इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया जाए इस इंटरेक्शन को, विज्ञान और इंडस्ट्री एक साथ आए, रेगुलर इंटरवेल पे हम लोगों की मीटिंग्स हो, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है इंडस्ट्रीज एरिया की, इंडस्ट्रीज को रिप्रेजेंट कर रही हैं, ट्रेड को रिप्रेजेंट कर रही हैं, क्योंकि आज हमारे मेंबर्स हैं करीब 600 मेंबर्स हैं, इनके मेंबर्स हैं 300 मेंबर्स हैं, तो हम लोग एक प्लेटफॉर्म पे आए। सर उद्यमियों की कमी नहीं है सर, लेकिन हमें भी ये मालूम नहीं है कि क्या क्या हो सकता है। आप लोग मेहनत करके टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहे हैं और उसको वास्तविक स्टेज पे पब्लिक तक पहुंचाने के लिए जो एक कॉन्ड्यूट चाहिए, एक माध्यम चाहिए, हम लोग उस रूप में सर आप लोग के काम आ सकते हैं। हम लोग तैयार हैं, हमारे मेंबर्स तैयार हैं, लोग काम के लिए बैठे हैं, इंडस्ट्री लगाने के लिए बैठे हैं, लेकिन आइडियाज़ की कमी है। वही घूम फिर के उतने ही जो इंडस्ट्रीज ट्रेडिशनल चले जा रहे हैं, सीमेंट प्लांट है तो सीमेंट लग रहे हैं, मिल से तो मिल, जो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज लगती जा रही हैं, नए आइडियाज़ की कमी है। सर मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस इंटरेक्शन को एक रेगुलराइज किया जाए, हम लोगों के साथ और थोड़ा सा इंटरेक्शन हो और इस चीज़ में कैसे आगे बढ़ा जाए सर, प्लीज़। आपने बहुत अच्छा एक सुझाव दिया, अपनी मन की व्यथा भी कही और मैं भी इसी कम्युनिकेशन गैप को अंडरलाइन कर रहा था। और मैं समझता हूँ कि आपके सुझाव में से मैं इनको एक सुझाव देकर जाता हूँ कि अगले 3 महीने के या 6 महीने, 3 से 6 महीने के बीच में वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के हैं, उन्होंने कहा कि 500-600 यहाँ बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं, एक बड़ी यहाँ पर आप एक मीटिंग करिए, बड़ी एक दिन की या 2 दिन की वर्कशॉप करिए, जिसमें सारी इंडस्ट्री के लोगों को बुलाइए, उसके अंदर दो उसके ब्रॉड फेसेट्स बनाइए। एक तो जो कुछ भी आज तक आपने यहाँ किया है और जो आपको लगता है जिसके अंदर जाने की ज़रूरत भी है समाज में और जिसकी प्रबल संभावना है उसको सफलताएँ मिलने की, वो वहाँ पर लोगों को कैसे साइंटिफिक ढंग से बताना वो, और दूसरी तरफ इन लोगों से हम उसी का एक दूसरा पार्ट हो कि इन लोगों से प्रोएक्टिवली हम जाने कि ये हमारे को बताएं कि साहब ये इस तरह की चीज़ हो सकती है। फिर ज़रूरी नहीं कि ये 1000 चीज़ें बताएंगे या 100 चीज़ें बताएंगे, 50 चीज़ें बताएंगे तो सारा काम हमने करना है। उसमें से फिर फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट का प्रिंसिपल अडॉप्ट करके जनता के लिए क्या जन उपयोगी है वो चीज़ें, तो मेरे ख्याल से एक थोड़ा सा प्लान कर लें उसको। ऐसा नहीं कि 3 महीना मैंने बोला तो 3 महीने में नहीं किया तो कोई प्रॉब्लम आएगी, बट डू ए गुड क्वालिटी थिंग, टेक द हेल्प ऑफ एडवाइस ऑफ द DG एंड हिज टीम, और आप यहाँ रिसर्च करके एक ऐसी चीज़ करिए जिसको कि फिर हम बाकी अपने लैब्स में भी बोले, बाकी लैब्स में भी इस तरह की चीज़ें होती हैं, जैसे आज दिन में हमने धनबाद में भी किया, बातचीत होती है, बस वो आधा एक घंटे के लिए मीटिंग में बुला लेते हैं। अब जैसे उन्होंने कहा 15 साल के बाद यहाँ पे ऐसी बात कोई हो रही है, तो एक आपके जिम्मे सिंस यू आर ए यंग मैन और दिल्ली IIT में आप पढ़े हैं, पढ़ाया है आपने, तो सारी अपने दिमाग का इस्तेमाल करके, अब उस पढ़ाई का इस्तेमाल करके एक ऐसा यहाँ मॉडल इसका विकसित करिए, कोई कार्यक्रम को उस इनिशिएट करके जो सब जगह रेप्लिकेट हो सके, और फिर ये सीरीज ऑफ चेन ऑफ इवेंट्स हम लोग कर देंगे जो है। तो व्हाट डू यू थिंक? हाँ श्योर, ये इसकी हमारी प्लानिंग हो रही है, पर जैसा आपने प्रश्न किया इस सुझाव को, मतलब ऐसे सुझाव और मंत्री जी के बैठे होते हुए और ये सब समा बंधा हुआ है, इससे और भी कैटालिटिक प्रोसेस जागृत होता है, पर हमारी पूरी प्लानिंग है इंडीड। हम एक तो ये करने वाले हैं बड़ी जल्दी कि CSIR की सारी टेक्नोलॉजीज डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में और डिफरेंट डिफरेंट ओवरऑल सोसाइटल प्रॉब्लम्स के से कैसे वो इंटरफेस होती हैं, इसका एक पोर्टल बना देंगे हम, तो उसमें इंटरेक्टिव पोर्टल भी बनाएंगे जिसमें इंडस्ट्री वहाँ जाके, क्योंकि हर तरह के लोग पोर्टल पर आएंगे, कुछ लोग ज्ञान के लिए आएंगे, कुछ विज्ञान के लिए आएंगे, कुछ सुझाव लेके आएंगे, कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करने की इच्छा से आएंगे, आइडियाज देखने की इच्छा से आएंगे,
तो वहाँ इंटरेक्टिव हम बनाना चाहते हैं, जल्दी करेंगे ये काम, जिससे कि आपके सुझाव भी आए, फॉलोड अप बाय एक्चुअल 1:1 मीटिंग. क्योंकि 1:1 मीटिंग्स जब एक दिन पूरा बिताएंगे, आप टेक्नोलॉजीज देखेंगे, कुछ मूवीज देखेंगे, करीब 100 मूवीज CSIR में अब बन चुकी हैं, छोटी छोटी मूवीज स्टूडेंट्स ने बनाई है, बहुत हाई प्रोफेशनल ने नहीं बनाई, पर वो अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी जो पाइपलाइन में है वो अवेलेबल है. करीब 150 टेक्नोलॉजी CSIR की ओवरऑल हमने, जिसे हम लो हैंगिंग फ्रूट कह सकते हैं, उसको फास्ट ट्रैक ट्रांसलेशनल प्रोजेक्ट्स में हम परिवर्तित कर रहे हैं. तो ये सारी क्रिया पिछले 2-3-4 महीने में पूरी तरह से प्लानिंग के साथ आगे बढ़ने वाली है. आप देखेंगे कि नेक्स्ट 3 से लेकर 6 महीने में बहुत काम होंगे, पर उसमें आपका सारा, आपका सहयोग चाहिए, आपकी पूरी पार्टिसिपेशन चाहिए, आपका स्नेह चाहिए, आपका आशीर्वाद चाहिए, और मिलकर हम बहुत बड़ा बड़ा काम करेंगे और देश की समस्या को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे. नमस्कार सर, मैं कृपाल. We are exhibiting around 25 products which we have developed. It may be costing 1 rupee, maybe costing 3 rupees. Please come visit tomorrow also. Today to theek hai, but kal bhi aap aa sakte hain, but in institute, not this site. Please zarur aaiye. मैं कृपाल सिंह दुर्गापुर स्मॉल इंस्टीट्यूशन में प्रेजेंट कर रहा हूँ सर. हम लोग 2 दिन पहले तो सबसे पहले सर आपको धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप बारिश और ठंड लेकर आए, बहुत गर्मी थी यहाँ पर. थैंक यू वेरी मच. तो 2 दिन पहले मैं हरी जी से जो बात कर रहा था सर, यहाँ पर हमारे यहाँ बहुत नज़दीक के 50-60 के किलोमीटर के अंदर में 3 स्टील प्लांट हैं बड़े, बोकारो से शुरू स्टील प्लांट हमारे CEO साहब बैठे हुए हैं, और दुनिया भर के यहाँ माइंस हैं और भी अलाइड इंडस्ट्री हैं बहुत सारी यहाँ पर. सर यहाँ पर बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो इंपोर्ट होते हैं, तो हम हर जी से एक रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर ये वक्त आ गया कि हम लोग का हैंड होल्डिंग करिए, क्योंकि सर कुछ ऐसे आइटम हैं जो हम लोग डेवलप कर सकते हैं, लेकिन उसकी कॉस्ट हम जो डेवलप करें बहुत ज़्यादा पड़ेगी. आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, आपके पास टेक्नोलॉजी है, अगर हम लोग को आप साथ दें, हमारा साथ दें और उसमें हेल्प हमारी करें, तो हम लोग का इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूट का बहुत सारे आइटम बना सकते हैं. और हमारे आइडेंटिफाई किए हम लोग के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं ऑलरेडी सर, जो कि स्टील प्लांट्स को लगते हैं, माइंस में लगते हैं, पावर प्लांट्स को लगते हैं, तो उसमें हम नहीं कर सकते एज ए स्मॉल स्केल, हमारे पास उसमें पैसा ही नहीं है, लेकिन आप लोग अगर इसमें हेल्प करें तो हम लोग आगे बढ़ सकते हैं. उसमें क्या है सर, फॉरन करेंसी काफ़ी सेव होगी और यहाँ पर बहुत सारे सर्विस इंडस्ट्री जो है उनका, उनको भी इंकरेज मिलेगा कि वो अपनी इंडस्ट्री जो है इसी लाइन पर चलाएँ. तो ये कुछ हमारी अगर हेल्प की जाए सर, तो एक इंक्यूबेटर के जो परसों हम लोग डिस्कस किया है वो एक अच्छा एक कोशिश है वाली, तो वो तो चले, साथ साथ ये वाला भी हमारा पैरेलल अगर चले तो हम लोग काफ़ी इंडस्ट्री यहाँ डेवलप कर सकते हैं सर. धन्यवाद. थैंक यू. आपके सजेशन के बाद मैंने एक नया ग्रुप बनाया है अभी. अब कुछ हमारे पास 28 ड्रेसेस ग्रुप्स हैं, पर एक नया ग्रुप बनाया है, टेक्नोलॉजी मार्केटिंग ग्रुप. उनका जॉब यही होगा कि वो आसपास की इंडस्ट्री में जाएं, आपकी प्रॉब्लम्स को समझें, कम बैक इन द प्रपोजल में, तो एक प्रपोजल बताएं कि क्या करना है. सो वी विल हैव अ मीटिंग विद अदर साइंटिस्ट, वी विल ट्राई टू मेक दोस प्रोडक्ट्स. सो ये एक नया ग्रुप बना है, आई थिंक इट विल बी विद इन 1 वीक दे विल स्टार्ट वर्किंग आल्सो. लैब अगर नीड, जो नीड है मार्केट की, जैसे आप अभी बता रहे हैं कि नीड है, उसको आइडेंटिफाई किया जाए, देखा जाए वो नीड, प्रोजेक्टेड नीड कितनी बनेगी, मतलब मार्केट प्रोजेक्शन, वो काम भी बहुत ज़रूरी है. वो करने के बाद जिस चीज़ को आप इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट करना चाहते हैं उसका प्रोटोटाइप सामने रखना, उसके बाद एक्सपेरिमेंट शुरू करना, जिससे कि एक स्टेज से दूसरी स्टेज के ऊपर वो प्रोटोटाइप रिफाइन हो, इवॉल्व हो, उसमें अफोर्डेबिलिटी और रिलायबिलिटी वगैरह, और जिसे सिक्स सिग्मा है कंसेप्ट या उसकी क्वालिटी कंट्रोल है, वो सब बीच में लाना, इस सब में साथ साथ सहयोग बहुत ज़रूरी है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है. पर एक बहुत क्रिटिकल स्टेज इसके अंदर वो होती है जिससे जब आप प्रोटोटाइप बना लेते हो तो उसकी प्रोडक्शनाइजेशन कैसे करनी है. अब हमारी जो लैब है, अब मैं मतलब खुल के बात कर रहा हूँ, हमारी लैब में जो आज की डेट में, और क्योंकि मंत्री के माननीय मंत्री बैठे हुए हैं इसलिए ये पॉइंट मैं जरूर रेज करना चाहता हूँ, कि जब प्रोटोटाइप बन गया, उसकी रिलायबिलिटी एस्टेब्लिश हो गई और फील्ड टेस्टिंग भी हो गई, उसके बाद जो स्टेज आती है उसमें, जिसमें आपको प्रोडक्शनाइज करना है, उसके लिए पैसा चाहिए.
छोटा मैन्युफैक्चरर या जो उम्मीदवार जो उम्मीद लेके बैठा है आपके जैसा एंटरप्रेन्योर, उसके पास ज़्यादा पैसा नहीं है, कुछ पैसा रेज कर सकते हैं, 5 से 10 करोड़ रुपया रेज हो सकता है आज की डेट में, हो सकता है ये स्किल इंडिया स्पिन ऑफ इंडिया जो भी, और ये जब बनेगा आगे चलेगा तो ज़्यादा पैसा भी मिल पाएगा, ऐसी आशा कर सकते हैं हम। पर CSIR इसके बारे में क्या सोच कर रहा है आज की डेट में, वो आप उससे मैं आपको अवगत कराना चाहता हूँ। अभी ये थोड़ा फॉर्मेटिव स्टेज पे है, क्योंकि अभी पहला स्टेज ये है कि हम इंक्यूबेटर बनाएं, इसकी काम आपने शुरू कर दिया, हरीश ने शुरू कर दिया, हर एक लैब में इंक्यूबेटर बनाने की क्रिया शुरू हो गई है। इंक्यूबेटर का मतलब ये है कि जब आप आएंगे प्रोटोटाइप्स टेस्टिंग करेंगे, आपके 4 लोग यहाँ पर आके रीजनेबल रेट के ऊपर एक लैब में काम करना शुरू कर देंगे हमारे साइंटिस्ट के साथ, तो जिसे कहते हैं ना एक ऐसा अरीना हो जाता है, जब घर में आपको थोड़ी पूजा करनी होती है तो आप ड्राइंग रूम में नहीं करते, उसके लिए एक अलग से पूजा रूम बनाते हैं। तो इस तरह से जो इंक्यूबेटर हुआ वो हमारा पूजा रूम है, जिस समय उसको एस्टेब्लिश करेंगे उसको, उसके बाद यहाँ भी हमारी सोच है कि अगर पैसा मिल जाए तो हम CSIR की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो साइंटिफिक इक्विपमेंट है, उसको साथ लेके इस एरिया में ही अर्ली स्टेज प्रोडक्शनाइजेशन शुरू करें जहाँ पर भी मुमकिन है, क्योंकि इसमें एनवायरमेंटल एस्पेक्ट भी है, परमिशन भी है। तो अगर एक एंटरप्रेन्योर है वो बाहर ज़मीन खरीदता है, 5-10 करोड़ की छोटा सा प्लॉट खरीदता है, हम ये सिस्टम पे विचार कर रहे हैं, और सर का आशीर्वाद रहा और अगर हम और डिपार्टमेंट से मिले तो इसको हम कैबिनेट रोड के द्वारा लेके जाना चाहेंगे, जहाँ गवर्नमेंट कहे कि चलो जब आपने कर लिया प्रोटोटाइप टेस्टिंग कर लिया, सीड बनी आ गया, तो उसको प्रोडक्शनाइज कर दीजिए, CSIR लैब में ही कर दीजिए। तो मेरे माइंड में जो विजन है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि आज नहीं तो हम 5 साल बाद, ज़्यादा नहीं 5 साल बाद मैक्सिमम, हमारे हर लैब में टेक्नोलॉजी पार्क बन जाए। तो वो एक बहुत बड़ा संगम हुआ, वो एक उस गोल की तरफ हम काम करना चाहेंगे। धन्यवाद। Start dinner and we can interact also on dinner. Right? So thank you all. Thank you all being here and then sharing your views with us. Thank you.